रेस कीजिए। तो प्रॉब्लम क्या है, रेस करने का ना नॉइज़ आ रहा है, कैसा नॉइज़ आ रहा है। रेस कीजिए, छोड़ के पकड़ के रेस कीजिए, छोड़िए और रेस कीजिए। इस तरीके का आवाज़ आ रहा है, तो इसका आवाज़ आता है। बस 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 कीजिए, गाड़ी बंद कीजिए। तो इसका प्रॉब्लम क्या है, इसका है ना, ये जो एयर फिल्टर है अभी